एवरीवन, आज हम लोग आए हैं बंगोली डैम। और बंगोली डैम उधर है, बट अभी हम लोग AFT यूनिवर्सिटी के पीछे हैं। और ये एक तालाब जैसा है, इधर से हम लोग गुजर रहे थे तो हमने देखा रॉक ईगल जो उस पेड़ में बैठा हुआ है। आप यहाँ पे फोटो देख सकते हैं, हमने लिया है। ये देखिए, ये है रॉक ईगल। अब हम थोड़ा सा और अच्छे से फ़ोटो लेने का सोच रहे हैं, बट ये भी सोच रहे हैं कि यहाँ कितना गहरा होगा पानी। ज़्यादा रिस्क लेने का भी मन कर रहा है और नहीं भी लेने का मन कर रहा है। क्या करें समझ में नहीं आ रहा है। मेरे साथ है मिस्टर अश्विन तिर्की, जो कि कैमरा पकड़े हुए हैं, और उन्होंने ही देखा था। सोचिए, वो गाड़ी से जाते जाते काम कितना तेज़ है कि वो देख लिया। ऐसा होना चाहिए गाइस वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर।